अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब मज़े से वेल और ठीक ठाक होंगे। आज का जो व्लॉग है बिल्कुल डिफरेंट सा है। आज मैं आपसे बात करूंगी बच्चों से रिलेटेड, उनकी मेडिसिन से रिलेटेड। मोस्टली क्या होता है, बहुत ज़्यादा हम व्लॉग करते हैं कुकिंग के ऊपर, ब्यूटी टिप्स के ऊपर, शॉपिंग से रिलेटेड। लेकिन जो ये व्लॉग बहुत कम मैंने देखा है कि बच्चों से रिलेटेड जो है ना, कि घर में किन किन मेडिसिन का होना ज़रूरी है। ख़ास तौर पे ये वीडियो उनके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव है जिनके न्यू काके शाके बेबी हुए हैं और वो थोड़ी सी वरीड है। क्योंकि मैं अपना एक्सपीरियंस बताती हूँ, जब मेरा फर्स्ट बेबी हुआ था देन आई हैव नो गाइडेंस, मुझे कोई गाइडेंस नहीं थी और मैं बहुत वरीड रहती थी। मेरा बच्चा बहुत ज़्यादा बीमार रहता था। क्योंकि बेसिक नॉलेज अगर आपके पास हो ना, कि बच्चे को खांसी लगे तो आपके पास कौन सी मेडिसिन घर में प्रोवाइड होनी चाहिए, बच्चे को मोशन लगे हैं तो आपको कौन सा कहवा उसको देना, कौन सी डाइट उसको देनी है और कौन सी मेडिसिन देनी है, ये कुछ बेसिक नॉलेज है, बेसिक चीज़ें हैं कि घर में ही आप उसका ट्रीटमेंट करें तो वो आपको इतना वो लंबा प्रोसेस में जाना नहीं पड़ता, यानी कि हॉस्पिटल डॉक्टर्स के चक्कर में नहीं पड़ना। तो लेकिन जो मेरा फर्स्ट बेबी है उसकी दफ़ा मैंने बहुत बहुत कुछ देखा है और मुझे कोई गाइड भी नहीं था करता। लेकिन मैं चाहती हूँ कि जो प्रॉब्लम्स मुझे फेस करने पड़े हैं, मैं चाहती हूँ कि कम से कम वो जो नई लड़कियाँ हैं जिनके छोटे बेबीज़ हैं उनको मैं थोड़ी सी इतनी अवेयरनेस ज़रूर दे दूँ कि घर बैठ के ही बाज़ बात होता है डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं होते, संडे आ जाता है, यानी कोई ना कोई सब प्रॉब्लम्स चलती है, लेकिन घर में एक थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट आपको बच्चे को करना आना चाहिए। तो चलिए मैं बताती हूँ। ये देखें, पूरी ट्रे से जाकर बैठी हूँ आज पूरी ट्रे सजी हुई है जनाब। अच्छा जी, सबसे पहले जो मेन प्रॉब्लम है, बच्चे खाना नहीं खाते। सबसे बड़ा रीज़न माएँ पीछे लेके फिर रही हैं, खाओ खाना खाओ। तो मेरे फर्स्ट बेबी की दफ़ा यही था कि मेरा जो टेंशन जो थी मेरी सबसे बड़ी, वो यही थी कि मेरा बच्चा खाना नहीं था खाता। तो उस टाइम पे तो कोई गाइडेंस नहीं थी। लेकिन अब जो है मैं आपको बताती हूँ, ये अब ये सीरप मैं घर में ख़त्म नहीं होने देती, ये ट्रिक्स और क्योंकि मेरा जो लास्ट बेबी है वो 2 ईयर्स का है और वो खाना पहले बिल्कुल नहीं था खा रहा, लेकिन अब मैं इसको भी ये दे रही हूँ। और अपने बाकी बेबीज़ जो हैं, जब वो खाना कम खाते हैं, जब उनकी भूख कम लेवल हो जाए तो मैं ये उनको दे देती हूँ। ये मेरे जो फैमिली डॉक्टर हैं, सर्जन डॉक्टर हैं, उन्होंने ये रिकमेंडेड की हुई थी और ये बड़ी रीज़नेबल प्राइसेस में और मोस्ट इफेक्टिव है। अगर आप अपने बच्चे को फॉर एग्जांपल, अगर आपका बच्चा, अब मैं बताती हूँ कि आपने किस किस एज के बच्चे को कितना देना है। अच्छा जी, सबसे पहले तो इस बात ये है कि अगर आपका बच्चा 1 ईयर से कम है तो उसको हाफ स्पून दें आप सुबह, हाफ स्पून दें आप रात को और हाफ स्पून दें दोपहर को, ठीक है। अगर आपका बच्चा 1 ईयर से अबव है तो हाफ को 1 कर लें, लेकिन आप सुबह शाम करें, दोपहर को स्किप कर दें। फिर 1 ईयर, यानी कि अगर 2 ईयर्स का तो इसका भी ऐसे करें। अगर वो बिल्कुल नहीं खाता तो अगर आपका बच्चा 2 ईयर्स का है तो आप उसको सुबह के टाइम 1 स्पून दें और दोपहर को भी दें और रात को भी दें। आपका बच्चा ऐसे खाएगा, ऐसे। हाँ जी, दूसरा जो रीज़न है, दूसरा सबसे बड़ा जो रीज़न है, बच्चे का पता नहीं होता कब मोशन उसको लग जाते हैं, लूज मोशन करना शुरू हो जाता है। माएँ परेशान है, पता नहीं क्या खाया, क्योंकि कुछ भी बच्चा उठा के नीचे से खा रहा है, फीडर पे कुछ जम्स लगे, बच्चा पी रहा है। तो उसके लिए जो मोस्ट इफेक्टिव, जो मेरे पास जो मेडिसिन जो मैं यूज़ करती आ रही हूँ सदियों से, वो है मेटोडाइन। ये मेटोडाइन है, ये चॉकलेट फ्लेवर में है और मेरे बच्चे इजीली पी लेते हैं। मोशन लगी मैं सुबह दोपहर शाम 1 ढक्कन इसको पिला दें और बिल्कुल रिलैक्स हो जाए। अगर आपका बच्चा 1 ईयर से छोटा है तो ये आपने हाफ स्पून देना है, हाफ स्पून सुबह दोपहर और शाम। और उसके साथ ही एक ये स्मैक्टा पाउडर आता है। हाँ जी, ये भी मैं नहीं ख़त्म होने देती क्योंकि मेरा छोटा बेबी जो 2 ईयर्स का है वो मोस्टली उसको टीथ नहीं आ रहा था तो उसको मोशंस लग जाते हैं। ये स्मैक्टा पाउडर है, ये भी मैं ख़त्म नहीं होने देती। ये मैं रेगुलर लूज मोशन जब होते हैं तो सुबह के टाइम उसको 1 चम्मच में घोल के या फीडर में डाल के पानी के साथ मैं उसको दे देती थी। इट्स वेरी बेनिफिट। अच्छा जी, दूसरी बात आती है, बच्चे को अगर बुखार है, नज़ला ज़ुकाम है, थकावट हुई है, तो ये तो कभी ना ख़त्म होने दें। क्योंकि मेरे पास जो है 2 से लेकर 12 ईयर्स है, यानी कि 2 से 12 साल के बच्चे के लिए। लेकिन आपका बच्चा अगर 1 ईयर का 6 माह का है तो उसके लिए लाख छोटी सी पैराडॉल मिलती है, वो ड्रॉप्स होते हैं। आप जब मेडिकल स्टोर पे जाएं तो उसको अपने बेबी की एज बताइएगा और वो ड्रॉप्स अपने बच्चे को सुबह दोपहर शाम 3-3 घंटे के बाद भी अगर आप दें तो उससे बच्चे का बुखार उतर जाएगा। लेकिन अगर बुखार हो गया, बहुत ज़्यादा जुकाम है, तो 24 घंटे आपको वेट करना पड़ेगा। 24 घंटे के बाद ही जाके टेम्परेचर दोबारा अपने नॉर्मल लेवल पे आता है।
हाँ जी, अगर आपका अच्छा जी, उसके बाद जो बात आती है बच्चे अक्सर कुछ भी हो पता नहीं चलता, बच्चे वॉमिट करना शुरू कर देते हैं, दिल खराब होता है, बच्चा कुछ खाता नहीं, फीडर नहीं लेता, खाना नहीं खाता, तो आपने क्या करना है, डॉक्टर के पास जाने से पहले बच्चे को घर में अगर डाइजेक्स है, डाइजेक्स सिरप, ये देखिए ना, इसका नाम भी डाइजेक्स है, यानी कि डाइजेस्ट करता है जो भी खाएं, तो 1 चम्मच भर के बच्चे को जी पिला दीजिएगा। अगर बच्चा 1 ईयर से कम है तो ज़ाहिर है हाफ चम्मच दीजिएगा, अगर 6 माह का है तो इसके बस आपने हाफ थोड़ा सा इसको पिला देना, इससे आपको उसका दिल खराब होना बंद होगा, खाना हजम होगा, और मे बी नेक्स्ट टाइम वो वॉमिट को भी अवॉइड करेगा, वॉमिट नहीं करेगा फिर। और खांसी, नज़ला, ज़ुकाम बेसिक चीज़ें हैं ये, तो ये इसी फाइल तो कभी ना खत्म होने दें। ये इसी फाइल है सिर्फ, ये बहुत अच्छा है, ये मोस्टली जो मुझे देख रही हैं उनको भी मालूम होगा, इसी फाइल इज़ बेस्ट। हाँ ये है इसी फाइल, आपका बच्चा अगर आप सुबह दोपहर शाम 1-1 चम्मच उसको दे रही हैं, उसके बाद बच्चा आपका रिलैक्स सुकून से सोएगा भी, इससे नींद भी बहुत अच्छी आती है, और ये बहुत इफ़ेक्टिव है। अच्छा ये हो गया, उसके बाद जी उसके बाद हाँ जी, आपके बच्चे टीथ निकाल रहा है 6 माह का, ठीक है, 6-7 माह से बच्चा टीथ निकालना शुरू हो जाता है, बच्चा वॉमिट करता है, मोशन करने स्टार्ट हो जाता है, माएँ परेशान है, डॉक्टर के पास इतने हैवी दे रहे हैं, तो वो टीथ निकालना भी एक बड़ा टफ प्रोसेस होता है, बच्चे तकलीफ में होता है। तो ये जो 21 गोलियाँ जो हैं, ये 21 ये होम्योपैथिक से आपको मिलेंगी, ये मेडिकल स्टोर से नहीं मिलेंगी, और ये आपने 4-4 गोलियाँ सुबह दोपहर शाम बच्चे को दे देनी है। इससे क्या होता है, आपका बच्चा बड़ी आसानी के साथ टीथ निकालेगा। ये हो गया। हाँ जी, और घर में ये सैनिटाइज़र तो ख़त्म ना होने दें, ये तो बड़ों के लिए, छोटे के लिए, सब के लिए इफ़ेक्टिव है। और जनाब ये मास्क का डिब्बा है मेरे पास, मास्क में लगाती रहती हूँ, बच्चों को भी आदत डाल दी हुई है, और बच्चे गिरते हैं, चोट लग जाती है, ब्लीडिंग होती है, और कट लग जाते हैं, बर्न हो जाता है, तो ये जनाब ये छोटा सा ट्यूब है मेरे पास, ये ख़वातीन भी लगा सकती हैं, अगर उनको कोई वो रैश है कुछ भी है तो भी ये बहुत इफेक्टिव है। जो ओनली 100, मेरे पास जितनी मेडिसिन मैंने आपको दिखाई हैं ये बहुत रीज़नेबल है, बहुत ज़्यादा, इनमें से कोई भी वो एंटीबायोटिक नहीं है, ये बेसिक है, बेसिक। आप अपने घर में ये एक फर्स्ट एड बॉक्स बना लें। अच्छा जी, ये जो है ना स्कीलैक्स, ये किसके लिए, ये बच्चों के लिए नहीं, आपके लिए, मेरे लिए, जो जब कॉन्स्टिपेशन हो जाती हैं तो बड़ा स्यापा है, ये कॉन्स्टिपेशन का स्यापा है। आपने क्या करना है, ये रखना है अपने घर में, और आपने क्या करना है जनाब, ये जब हो कॉन्स्टिपेशन हो तो आपने 10 से 15 ड्रॉप्स पानी में डालना है और पी जाना है, और उसके बाद आपका पेट साफ रिलैक्स, दुनिया में आ जाएंगे हम। अच्छा जी, सारा कुछ तो मैंने आपको बता दिया है, अब लग रहा है छुट्टी लेने का टाइम आ गया है। हाँ जी, ये फैब्रोल भी बताना भूल गई थी, सॉरी, ये फैब्रोल है, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, उसमें सबसे बेस्ट है, बेस्ट है जी, बेस्ट। अच्छा, इनकी प्राइसेस बहुत रीज़नेबल है। उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव हो, कि आपको मैं अपनी बेबी से भी मिलाना चाह रही थी, लेकिन ये सब दिखाने में ही वीडियो काफ़ी ज़्यादा टाइम ले गई है, तो मैं उनकी तरफ नहीं भी आ रही। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँगी कि मैंने अपने बेबी को, यानी कि जब वो फीडिंग से बाहर आया 6 माह के बाद, कौन सा पहले दूध पिलाया, साल के बाद कौन सा दूध दिया, और कौन सी डाइट मैंने उसके लिए शुरू की। अभी तक मैं उसको डाइट डिफरेंट करके बना के देती हूँ, तो उससे माशाल्लाह से वो इंटरनली हेल्थी है, काफ़ी ज़्यादा हेल्थी है वो, और जब वो टीथ निकालने लगा या उससे बुखार होता है, कुछ भी होता है, वो इंटरनली काफ़ी एक्टिव है। अगर आप मेरी लास्ट वीडियो देखिए, उसमें भी ये था, मैं हॉस्पिटल में लेके गई हुई थी उसको, उसका गला बहुत ज़्यादा ख़राब था, उसको 2-3 दिन से मैं ट्रीटमेंट कर थी लेकिन नहीं था हुआ, फिर मुझे डॉक्टर के पास जाना पड़ा। यकीन करें सिर्फ एक मेडिसिन उसने चेंज की थी, बाकी सारा प्रोसेस वही था, लेकिन हॉस्पिटल में सबके बीच बैठ के डांसिंग कर रहा था, और सब कहते हैं ये पेशेंट है। बताने का मकसद ये है कि नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा, और अगर मेरी थोड़ी सी भी पसंद आए तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब मस्ट कीजिएगा, सो डैट नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेटिव जितनी वीडियोस हैं वो आप तक सबसे पहले पहुंचेंगी। और बेल आइकन के बटन को मस्ट प्रेस कीजिएगा, क्योंकि आपकी जो डिस्क्रिप्शन होती है ना, वो एक हमें हौसला देती है, और ये एक रिवॉर्ड होता है आपका हमारे लिए, और मैं वेट करूँगी आपके इस रिवॉर्ड का। थैंक यू जी, अल्लाह हाफिज़, अपनी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।